हेलो फ्रेंड्स, मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ यूपीएससी लाइव चैनल पे। मेरा नाम अमरीश तिवारी है एंड एज यू ऑल माइट बी नोइंग दैट फॉर द पास्ट फ्यू लेक्चर्स आई हैव बीन डेल्विंग डीपर एंड ब्रिंगिंग बिफोर यू ऑल द नेटी क्रिटीज ऑफ ऑल द एक्ट्स दैट हैव बीन पास्ड, ऑल द इम्पॉर्टेंट एक्ट्स फ्रॉम द व्यू पॉइंट ऑफ द यूपीएससी प्रिपरेशन एंड अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम प्रिपरेशन दैट हैव बीन पास्ड बाय द पार्लियामेंट in the budget session that ended 2 weeks back. It was also in the history of India one of the most successful and productive sessions, and also the first session of the 17th Lok Sabha under the Narendra Modi government 2.0. and you would be happy to know that with this presentation that I am making on insolvency and bankruptcy code amendment bill 2019, this journey ends. It was wonderful sharing whatever I have learned as far as my understanding goes about all these bills, the nitty-gritties of all of them, the important and substantial knowledge points of all of them with you all. And it was a great journey. I enjoyed a lot. I hope you guys also enjoyed a lot. And jaldi se aakhri lesson ki taraf badhte hain. So the last lesson is Insolvency and Bankruptcy Code Amendment Act 2019. This bill became a law on August 1st, 2019, when it was finally passed by the Lok Sabha. It was introduced in the Raj Sabha on July 24th by Nirmala Sitharaman, the Minister of Finance, and it was passed by the Rajya Sabha on July 29th, 2019, and finally by the Lok Sabha on August 1st, 2019. So, what does it ask for? It provides for amendment to the Insolvency and Bankruptcy Code 2016. Now let me delve a bit deeper into what actually is insolvency, just in brief, what actually is insolvency and what all Insolvency and Bankruptcy Code 2016 actually provides for. So as the third point says, insolvency is a situation when a person, firm or a corporation is unable to repay the outstanding debts. मतलब जो उधार किसी ने लिया है, किसी firm ने, किसी इंसान ने, किसी कंपनी ने, किसी कॉरपोरेशन ने, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन ने, एंड वो उसको रिपे नहीं कर पाती, तो उसको कहते हैं इंसॉल्वेंसी, कि वो इंसॉल्वेंट हो गया एज फार एज दैट डेट इज कंसर्न. ओके, सो दैट इज कॉल्ड इंसॉल्वेंसी. नाउ दिस एक्ट, एज बाय नाउ इट वुड बी अ बिट क्लियर दैट दिस एक्ट प्रोवाइड्स फॉर अ टाइम बाउंड मैकेनिज्म फॉर रिजॉल्विंग इंसॉल्वेंसी इन कंपनीज एंड इंडिविजुअल्स. Now let me go a bit deeper into what this act actually provides for. The time-bound mechanism that it provides for needs to be discussed, because the amendment that has happened, that has been passed and has been made into a law, is actually amending not the entire act but this portion itself, that is the time-bound mechanism for resolving the insolvency that it provides for. So let us look at the next slide, which talks about the procedure. So the procedure is as follows. Under the act, a financial creditor may file an application before the National Company Law Tribunal for initiating the insolvency resolution process. So this is known as insolvency resolution process. Now the NCLT must find the existence of default within 14 days. NCLT must understand, must bring it out, must dig into the complaint and find out whether the complaint is actually a genuine one or not. Okay, then on, a committee of creditors consisting of financial creditors will be constituted for taking decisions regarding the insolvency resolution. तो एक financial creditor, मान लीजिए मुझसे किसी ने उधार लिया, मैं Reliance हूँ, मुझसे किसी ने उधार लिया और मैं उसका financial creditor हो गया, ठीक है, कोई छोटी कंपनी ने, मैं वेंचर कैपिटलिस्ट का भी काम करता हूँ, वेंचर कैपिटलिस्ट तो नहीं, गलत हो गया, मैंने उधार दिया उसको, ऐसा क्रेडिट दिया, ठीक है, और वो उन्होंने डिफॉल्ट कर दिया, तो मैं एनसीएलटी मुंबई के पास जाके इंसॉल्वेंसी रिजोल्यूशन प्रोसेस के लिए दाखिलनामा करूंगा, दाखिला दूंगा, ठीक है, पिटिशन दायर करूंगा. फिर एनसीएलटी उसका डिफॉल्ट हुआ है कि नहीं, जो एक्स बंदा है जिसने मुझसे लोन लिया है रिलायंस से, उसका वो डिफॉल्ट किया कि नहीं, मेरी कंप्लेंट जेन्युइन है कि नहीं, ये 14 दिन में पता लगाएगी, ठीक है. फिर वो एक कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स बनाएंगी, अगर उसको मिला कि हाँ एक्चुअली में ऐसा हुआ है, तो वो एक कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स बनाएंगी
फॉर द रिजोल्यूशन ऑफ इंसॉल्वेंसी, ठीक है, एंड नाउ द सीओसी में आइदर डिसाइड टू रीस्ट्रक्चर द डेटर्स डेट बाय प्रिपेयरिंग अ रिजोल्यूशन प्लान और लिक्विडेट द डेटर्स एसेट. उसके पास सिर्फ दो ही तरीके हैं डेट को रिजोल्व करने के. पहला तो रिजोल्यूशन ऑफ डेट, ठीक है, दूसरा होता है लिक्विडेशन ऑफ डेटर्स एसेट. डेट सेटलमेंट में एक डेट रेजोल्यूशन आता है. डेट रेजोल्यूशन प्लान क्या होता है? इट इज अ प्रैक्टिस दैट अलाउज यू टू पे अ लंपसम दैट इज टिपिकली लेस देन द अमाउंट दैट यू ओ टू रिजोल्व, ठीक है. ये डेट रेजोल्यूशन का एक पार्ट हुआ डेट सेटलमेंट. या तो उसका रेजोल्यूशन जो है, डेट रेजोल्यूशन जो है वो रीस्ट्रक्चरिंग होगा, रीस्ट्रक्चरिंग का पार्ट, ठीक है. रीस्ट्रक्चर में मैं रेजोल्यूशन बोल दिया गलती से, आई एम सॉरी. इट इज व्हाट आई वाज टॉकिंग अबाउट इज रीस्ट्रक्चरिंग. नाउ व्हाट इज रीस्ट्रक्चरिंग? इट इज अ प्रोसेस यूज्ड बाय द कंपनीज टू अवॉइड द रिस्क ऑफ डिफॉल्ट ऑन एग्जिस्टिंग डेट और टेक एडवांटेज ऑफ लोअर अवेलेबल इंटरेस्ट रेट्स, ठीक है. ये एक कंपनीज जो हैं वो अपना डेट कम करने के लिए उस डेट को रीस्ट्रक्चर करती हैं. सारफेसी में डेट रीस्ट्रक्चरिंग दिया हुआ है. सारफेसी एक एक्ट है जिसमें रीस्ट्रक्चरिंग दिया हुआ है. रीस्ट्रक्चरिंग कंपनीज एक होती हैं जो उस डेट को सिक्योर करके उनके बिहाफ पे करती हैं और उसके बदले में, देखिए मान लीजिए मैं अब एक थोड़ा सा इसमें डीपर जाऊंगा कि रिस्ट्रक्चरिंग होता क्या है. मान लीजिए मैं रिलायंस हूँ, मैंने किसी से लोन लिया, ठीक है. अब जो व्यक्ति, मतलब मैं रिपे उसको नहीं कर पा रहा हूँ, बट मैंने उस डेट को रीस्ट्रक्चर किया था, तो एक रीस्ट्रक्चरिंग कंपनी स्पेसिफिकली होती हैं, वो हमारे डेट को कवर करती हैं. तो उसने रीस्ट्रक्चर करके उसको पे कर दिया. अब मुझे उस कंपनी को अपने कंपनी में शेयर्स देने होंगे या अंडरराइटिंग का कमीशन देना होगा, अंडरराइटिंग कमीशन के बराबर का कमीशन देना होगा या कुछ ऐसा कंसिडरेशन देना होगा, ठीक है. तो एक तरह से मेरे डेट को जो कवर करता है वो होती है रीस्ट्रक्चरिंग कॉरपोरेशन. ये मोटा मोटी है रीस्ट्रक्चरिंग में. बहुत कुछ है, वो अलग से एक बहुत बड़ी लेक्चर सीरीज हो सकती है, फिर कभी उसकी बात होगी. बट आज के लिए इतना समझ लीजिए कि रीस्ट्रक्चरिंग ये होता है कि उसके डेट को कोई और कवर कर दे फॉर अ कंसिडरेशन. और द सेकेंड ऑप्शन इज टू लिक्विडेट द डेटर्स एसेट. लिक्विडेशन का तो मतलब सिंपल है कि जितने एसेट मेरे पास हैं, अगर मैं डेटर हूँ तो क्रेडिटर्स अगर डिसाइड करते हैं कि लिक्विडेट किया जाए रादर देन रीस्ट्रक्चरिंग, तो मेरी जो जितनी लाइबिलिटी है मेरी कंपनी की, जो मैंने ली है उनसे, जो मेरा डेट है, उतने तक मेरे एसेट्स को बेचा जाएगा, ठीक है. वो ऑर्डर दिया हुआ होता है कंपनीज लॉ में कैसे कैसे लिक्विडेशन कैरी आउट होगा. नाउ दैट ऑर्डर विल बी फॉलोड एंड दोज ऑल एसेट्स इन दैट ऑर्डर विल बी सोल्ड ऑफ एंड द मनी विल बी यूज टू सेटल द डेट, ठीक है. The COC will appoint then on, the COC will appoint a resolution professional who will present a resolution plan to the COC. The COC must approve the plan and the resolution must be completed within 180 days. This may be extended up to the period of 90 days by approval of NCLT. However, if the resolution is rejected, the debtor will go for liquidation. The code provides for an order of priority of the distribution of assets. जैसा कि मैंने कहा, code provides for an order of priority for distribution of the assets in case of liquidation of the debtor. ठीक है? This order places financial creditors ahead of operational creditors. खैर ये आपके लिए important नहीं है अभी. Now coming to the last point, by 2018 amendment, the category of home buyers who had paid their advances were also included as a financial creditor and default by the developer shall be held as a default of debt. ठीक है, मतलब ये तो काफी आसान है. ये मैंने एक background बता दिया कि किस तरह से COC के पास पहले NCLT के पास पहले complaint जाएगी, फिर वो COC appoint करेगी. COC देखेगी अगर restructure करना होगा तो resolution plan बनेगा जिसके तहत restructuring होगा 180 दिन में. अगर resolution नहीं होता है तो liquidation advice किया जाएगा COC के द्वारा, जो कि NCLT order करेगी. नहीं भी करेगी तो liquidation का option है debtor के पास,
क्रेडिटर के पास, वो खुद से जा सकता है, लिक्विडेशन के लिए अप्लाई कर सकता है और डेटर को लिक्विडेट करा सकता है और अपना क्रेडिट सेटल कर सकता है। अब इसमें फर्क क्या आता है, डिफरेंस क्या किया गया इस बार, बिल क्या कहता है, क्या बदलाव लाया गया। नाउ द बिल फर्स्टली इट अमेंड्स द अमाउंट विच मस्ट बी पेड टू द ऑपरेशनल क्रेडिटर। ठीक है, ऑपरेशनल क्रेडिटर क्या होता है, ऑपरेशनल क्रेडिटर इज डिफरेंट फ्रॉम फाइनेंशियल क्रेडिटर। फाइनेंशियल क्रेडिटर इज समवन जो कि आपको पैसे से क्रेडिट देता है, उधारी पैसे के तौर पे। दूसरा ऑपरेशनल क्रेडिटर, आपने सुना होगा जो मेरे ऑपरेशंस हैं, जैसे मान लीजिए मेरी कंपनी है कंस्ट्रक्शन की, तो जो सरिया आ रहा है, माल आ रहा है, सीमेंट आ रहा है, वो क्रेडिट पे भी चलता है। इंडिया में ऐसा सिस्टम है और बाकी जगह भी, कि अगर एक रेगुलर कस्टमर है, रेगुलर कस्टमर है और एंड कंज्यूमर नहीं है, ठीक है, इट इज द पर्सन हु इज टेकिंग फ्रॉम यू इज नॉट द एंड कंज्यूमर, तो फिर ये क्रेडिट पे चलता है, सामान देने की बात, पैसा नहीं, सामान। ठीक है, तो इसमें ऑपरेशनल क्रेडिटर मतलब जो सामान से क्रेडिट दे, सामान क्रेडिट पे दे, और फाइनेंशियल क्रेडिटर मतलब वो जो लोन ही दे दे सीधा सीधा। ये फर्क समझ में आया आपको? तो ऑपरेशनल क्रेडिटर को इसमें अमाउंट जो पे होगा, और जैसा कि मैंने अभी कहा था कि ऑर्डर जो कहता है, जो कोड कहता है, इट सेज कि जो पैसे से आपको क्रेडिट दिए हैं उनको पहले सेटल किया जाएगा, ना कि ऑपरेशनल क्रेडिटर्स को, जैसे सप्लायर्स, सप्लायर्स आपके ऑपरेशनल क्रेडिटर्स हो गए। ठीक, लेकिन अब बिल ने क्या किया, बिल इसकी अमेंडमेंट करता है। बिल अमेंड्स दिस एंड प्रोवाइड्स दैट द अमाउंट टू बी पेड टू द ऑपरेशनल क्रेडिटर शुड बी हायर ऑफ द टू अमाउंट्स। नाउ व्हाट आर दोस टू अमाउंट्स, फर्स्ट अमाउंट रिसीवेबल अंडर लिक्विडेशन एंड सेकेंड द अमाउंट रिसीवेबल अंडर द रिजोल्यूशन प्लान। मतलब ऊपर मैंने देखिए दो चीजें दिखाई, दो ऑप्शन है सीओसी के पास, या तो रिजोल्यूशन प्लान करे, रिस्ट्रक्चर करे, ठीक, या तो लिक्विडेट करे। पहले क्या होता था कि सिर्फ लिक्विडेशन में, क्योंकि लिक्विडेशन में जनरली अमाउंट कम मिलता है, रिस्ट्रक्चरिंग में अमाउंट जो रियलाइज होता है फाइनेंशियल क्रेडिटर्स को या नॉर्मल क्रेडिटर्स को वो ज्यादा रियलाइज होता है। ठीक है, तो पहले ऐसा था कि कोड ऑपरेशनल क्रेडिटर्स को, जो सप्लायर्स होते हैं, उनको सिर्फ लिक्विडेशन में जितना मिलना चाहिए उतना ही देता था, मतलब कम पैसा देता था। फाइनेंशियल क्रेडिटर्स को प्रिसिडेंस मिलता था, ज्यादा पैसा मिलता था। अब कोड ने उसको बदल दिया है, अब इन दोनों अमाउंट में से, विच इज द अमाउंट रिसीवेबल अंडर लिक्विडेशन एंड अमाउंट रिसीवेबल अंडर रिजोल्यूशन प्लान, उन दोनों में से जो भी बड़ा अमाउंट होगा वो इनको दिया जाएगा। ठीक है, फर्दर द बिल स्टेट्स दैट दिस प्रोविजन वुड अब ऑल्सो अप्लाई टू द इंसॉल्वेंसी प्रोसेसेस। ठीक है, देन नेक्स्ट इज एनसीएलटी मस्ट रिकॉर्ड रीजंस फॉर नॉट फाइंडिंग द डिफॉल्ट इन 14 डेज। जैसा कि मैंने कहा कि अगर पहले पहले कंप्लेंट करता है क्रेडिटर, तो एनसीएलटी तय करती है कि जेन्युइनिटी क्या है कंप्लेंट की, एंड बेस्ड ऑन द जेन्युइनिटी ऑफ द, बेस्ड ऑन द फाइंडिंग रिगार्डिंग द जेन्युइनिटी ऑफ द कंप्लेंट्स, एनसीएलटी विल एक्सेप्ट और रिजेक्ट द एप्लीकेशन। ठीक है, पहले 14 दिन का था, पहले पहले भी था कि 14 दिन में ही उनको करना पड़ता था, पर अगर नहीं कर पाए, इफ दे वर नॉट एबल टू डू, एनसीएलटी वॉज नॉट अंडर अ बाइंडिंग कंडीशन टू रिकॉर्ड द रीजन फॉर नॉट हैविंग डन इट इन 14 डेज। नाउ इट मस्ट रिकॉर्ड रीजन। थर्ड इज द बिल अमेंड्स द टाइम लिमिट फॉर द रिजोल्यूशन प्रोसेस। द कोड स्टेट्स दैट द इंसॉल्वेंसी रिजोल्यूशन प्रोसेस मस्ट बी कंप्लीटेड विद इन 180 डेज, जैसा कि मैंने बताया, एक्सटेंडेबल बाय पीरियड ऑफ अप टू 90 डेज विद द अप्रूवल ऑफ द एनसीएलटी, जैसा कि मैंने बताया। द बिल, अब यहां पे यहां से नोट करने की बात है, द बिल एड्स दैट द रिजोल्यूशन प्रोसेस मस्ट बी कंप्लीटेड विद इन 330 डेज। पहले 180 था, अब 330 है। दिस इंक्लूड्स टाइम फॉर एनी एक्सटेंशन ग्रांटेड और टाइम टेकन इन लीगल प्रोसीडिंग्स, मतलब सब इंक्लूड करके 330 दिन में खत्म करना होगा आपको रिजोल्यूशन प्रोसेस। ठीक है, रिप्रेजेंटेटिव ऑफ फाइनेंशियल क्रेडिटर से रिलेटेड है आखिरी पॉइंट। पहले ऐसा होता था कि अगर फाइनेंशियल क्रेडिटर्स, देखो जैसे यहां पे लिखा है द कोड स्पेसिफाइज, ठीक है, वोटिंग ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द क्रेडिटर्स मस्ट बी ऑन द बेसिस ऑफ द मेजोरिटी ओपिनियन। द कोड स्पेसिफाइज दैट इन सर्टेन केसेस सच एज व्हेन डेट इज ओड टू अ क्लास ऑफ क्रेडिटर्स बियॉन्ड अ स्पेसिफाइड नंबर, फाइनेंशियल क्रेडिटर्स विल बी रिप्रेजेंटेड ऑन द कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स बाय एन ऑथराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव। मतलब किसी एक्सीजेंसी के कारण
या बहुतायत नंबर होने के कारण क्रेडिटर्स ने एक ऑथराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव चुना और उसको भेजा कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स में रेजोल्यूशन प्लान को बनाने और उसको अडॉप्ट करने के लिए. दीज रिप्रेजेंटेटिव्स वर टू वोट ऑन बिहाफ ऑफ द फाइनेंशियल क्रेडिटर्स एज पर द इंस्ट्रक्शंस रिसीव्ड फ्रॉम देम. पहले फाइनेंशियल क्रेडिटर्स जो थे वो इंस्ट्रक्शन देते थे और उनके हिसाब से ही वोट होता था. अब क्या हुआ, बिल स्टेट्स दैट सच रिप्रेजेंटेटिव विल वोट ऑन द बेसिस ऑफ डिसीजन टेकिंग बाय अ मेजॉरिटी ऑफ वोटिंग शेयर ऑफ द क्रेडिटर्स दैट दे रिप्रेजेंट. ठीक है, मतलब यहाँ पे भी डेमोक्रेसी का बेसिक्स ला दिया गया, दैट द मेजॉरिटी इज टू रूल. ठीक है, द मेजॉरिटी हु वोट इन सम फेवर इन द फेवर ऑफ समथिंग हैज टू प्रिवेल. ये डेमोक्रेसी का रूल है. इसीलिए यहाँ पे ऐसा हो गया कि अगर बहुत ज्यादा संख्या है, जैसे 300 क्रेडिटर्स, 500 क्रेडिटर्स, 600, 700 क्रेडिटर्स, उसमें किसकी किसकी बात सुनेगा. इसीलिए यहाँ पे ये दिया गया है कि क्लास एक्शन की जहां बात होगी, एक दो क्रेडिटर्स में तो चलो ठीक है सुलझा सकते हैं बात को, फाइनेंशियल जो आपका ऑथराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव है उससे आप डायरेक्ट संवाद कर सकते हो. पर 600-700 लोग मान लीजिए, उन लोगों ने किसी कंपनी का डेट सब्सक्राइब किया है, डिबेंचर सब्सक्राइब किया है, और डिबेंचर्स का रिपेमेंट नहीं मिला और कंपनी इंसॉल्वेंट हो गई, तो वो क्या करेंगे? वो 600-700 लोग पर्सनली लेटर थोड़ी लिखेंगे ऑथराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव को. ये बहुत दूरगामी सोच रखी गई है. जहां भी क्लास एक्शन की बात आएगी वहीं पे ये लगेगा कि रिप्रेजेंटेटिव विल वोट ऑन द बेसिस ऑफ द डिसीजन टेकन बाय द मेजॉरिटी ऑफ दैट ग्रुप कंसिस्टिंग ऑफ क्रेडिटर्स. थैंक यू सो मच फॉर योर रैप्ट अटेंशन एंड आई विल सी यू इन सम नेक्स्ट लेक्चर. थैंक यू, बाय बाय, हैव अ गुड डे.